हेलो दोस्तों, मैं हूं राहुल और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल शिवाटो। आज हम इस वीडियो में ऐसी चीज़ बताएंगे जो लगभग करके गाड़ियों के साथ होता रहता है। ठीक है, जैसे कभी कभी क्या होता है, हम सर्विस को करते हैं तो सर जब गाड़ी आती है तब तो ठीक चलती है, और सर्विस को कर देते हैं तो क्या क्या करती है कि गाड़ी को जब चलाते हैं तो किर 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 के जैसा चैन आवाज़ करने लगता है। ठीक है, तो उस चीज़ को कैसे ठीक करते हैं इस वीडियो में हम आपको बताएंगे। अभी मैंने इस गाड़ी का सर्विस किया तो इस गाड़ी में चैन में आवाज़ आ रही है। ठीक है, अभी कैसी आवाज़ आ रही है हम आपको दिखाते हैं। गाड़ी हमारी स्टार्ट हो गई और यहाँ पे गियर लगा दिया और यहाँ पे थोड़ा सा पैर रख लेंगे और देखना कैसी आवाज़ कर रही है चैन को। तो आपने देखा अभी जो चैन है हमारा कैसे आवाज़ कर रहा है, कर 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 के जैसा। ठीक है, इसको हम कैसे ठीक करेंगे इसको हम इस वीडियो में आपको बताएंगे। तो सबसे पहले चैन लॉक को खोलेंगे। चैन लॉक को खोल के चैन को पलट देंगे। तो चैन को पलटना कैसे है, यहाँ से पहले चैन को हम ऐसे साइड में कर देंगे और जो ये वाला हिस्सा है इसको इस गियर पे चढ़ाएंगे। चढ़ाओ, ऐसे धीरे धीरे। जो आगे वाला चैन यहाँ पे था हिस्सा, उसको हमने ऐसे यहाँ पे पहले लगा था, इसको हमने ऐसे लाके ऊपर पे चढ़ा दिया। ठीक है, अब इसको ऐसे ऐसे धीरे धीरे व्हील को घुमाएंगे और वहाँ से चैन निकाल के ऐसे ऊपर से डाल लेंगे। ध्यान से देखना वीडियो को, यहाँ से ऐसे डाल देंगे। अब इस चैन को हम यहाँ पे फिर से लॉक को लगा के जोड़ देंगे। तो आप देख सकते हैं हमने चैन को यहाँ पे लॉक लगा के फिट कर दिया। अब फिर से इसको चेक करेंगे, जो चैन हमारा कर कर के जैसा आवाज़ कर रहा था अब कर रहा है कि नहीं। ठीक है, तो गाड़ी को हम करेंगे पहले स्टार्ट। गाड़ी को हमने कर दिया स्टार्ट, यहाँ पे गियर डाल दिया पहला, यहाँ पे पैर लगाएंगे और चला के देखेंगे। तो आप देख सकते हैं जो पहले आवाज़ कर रहा था चैन हमारा, अब वो कर नहीं रहा है। ठीक है, तो इस तरह अगर आपकी गाड़ी में चैन आवाज़ करे किट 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 कर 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 जैसा, तो चैन को आप पलट के सही कर सकते हैं। ठीक है, अभी आपने देखा हमने चैन को बस मतलब कि नीचे वाले हिस्से को ले जाके ऊपर वाले गियर के हटा के मतलब पलट दिया चैन को, तो आवाज़ जो गाड़ी कर रही थी किर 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 की जैसी, वो ठीक हो गई। कभी कभी क्या होता है कि गाड़ी चलती है तो बीच बीच में कट कट का आवाज़ है, तब आपको चैन को मतलब नहीं पलटना है। उस कंडीशन में क्या होता है, हमारा चैन लॉक गड़बड़ रहता है, तब चैन हमारा कट कट के जैसा करता है। और जैसे लगातार चला रहे हैं किर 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 के जैसे करता है, तो फिर हमको चैन को मतलब पलट देना है इसी तरीके से, तो आवाज़ जो कर रही है वो ठीक हो जाएगी। ठीक है, तो वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक करना है, वीडियो ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करना है, तो चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो उसको भी कर लेना। तो मिलते हैं किसी और नई वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।